morning students, I hope you all are fit and fine, right? In today's lecture students, we are going to start our new chapter, that is chapter number 10, specifically following the Mahatma part 2, right? In our previous lecture or in our previous physical lecture, we have completed the following the Mahatma part 1. So in our today's lecture, we are going to understand whole the latter part of the following Mahatma Gandhi, right? And students, in our previous lecture, we have also learned that what is the original or what is the full name of the Mahatma Gandhi, right? So students, right, and it is a humble request to all of you students that pay your 100% attention to this online lectures, right students. And please do your all homework on time to time and submit all your papers on time to time, right? Okay students, so let's start our chapter, that is the chapter number 10 following the Mahatma part 2, right? So here, the first thing is that is the civil disobedience movement, right? Jewish movement, right? That is the civil disobedience, right? Kab hui thi wo? 1930 ko. So let's see what happened in this movement. It was difficult to attain Swaraj without putting up a fight. Matlab, jo hamara Swaraj hai, right? Means hamara jo freedom hai, usko paana. Without fight, we are not able to even attend the Swaraj, right? So here, at the Ahmedabad session of the Indian National Congress, the executive committee decided to launch a movement to attain Swaraj. So, kya hua? Ki jo hamari INC hai, right? Wo kahan pe located hai? At Ahmedabad, means Ahmedabad ki branches wali jo INC hai, right? The executive committee. उनकी जो एग्जीक्यूटिव कमेटी है डिसाइडेड टू लॉन्च अ मूवमेंट, और वहाँ पे उन्होंने क्या डिसाइड किया कि एक मूवमेंट लॉन्च करनी है, राइट? कौन सी मूवमेंट लॉन्च करनी है? टू अटेन द स्वराज, मतलब स्वराज को, फ्रीडम को अटेन करने के लिए एक मूवमेंट लॉन्च करनी थी बाय ब्रेकिंग अनजस्ट लॉज. और वो मूवमेंट में क्या करना था, जो अनजस्ट लॉज, राइट, जो डिस्क्रिमिनेशन है, जो वायोलेशन कर रहा था, वो सारे जो भी लॉज है उनको क्या करना था, हटा देना था, मतलब उनको ब्रेक करना था. एंड अ डिसिप्लिन ऑफ वे इट ऑथोराइज गांधी जी टू लॉन्च द सिविल डिसऑबिडियंस मूवमेंट. और ये सब किसके लिए करना था, अनजस्टिस था, राइट, बिटवीन द बूथ कम्युनिटी एंड बिटवीन द रिलीजन, उसके बीच में जो अनजस्ट लॉज थे उनको ब्रेक करना था. बट हाउ, कैसे करना था, विद द डिसिप्लिन वे, राइट. ऐसा हमको फाइट नहीं करना था, कुछ बैटल करके उसको नहीं पाना था, हमको क्या करना था, उसको विथ अ डिसिप्लिन वे हमें उसको अटेंड करना था, राइट. सो उसके लिए किसको ऑथोराइज दी गई, उसकी, गांधी जी को. एंड वो कौन सी मूवमेंट थी, द सिविल डिसऑबिडियंस मूवमेंट. ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट वी हैव द डांडी मार्च, राइट. वी ऑल नो व्हाट इज द डांडी मार्च, राइट. वी नो बट इट इज द ग्रेस रिमेंबरेंस ऑफ दैट थिंग्स, राइट. सो ह्यूर वी आर गोइंग टू क्लियर अवर परफेक्ट knowledge about this Dandi March, that is 1930. The civil disobedience movement started with the breaking of the unjust salt law. ये जो Dandi March थी, right, वो किसके लिए थी, जो salt के लिए, जो unjust law था उसको break करने के लिए. The British government had monopolized the production and trade of salt for the British government and the English merchants only. जो British government थी उसने क्या किया कि मोनोपोलाइज्ड मीन्स अपनी ही खूबी उसमें, कि अगर कोई सॉल्ट का नाम ले तो किसका नाम आएगा कि भाई ये ब्रिटिश लोग के जो सॉल्ट है, राइट, उनके जो सॉल्ट प्रोडक्शन है वो ज़्यादा है, तो मतलब उनकी मोनोपोली ज़्यादा होगी. नेक्स्ट, जो उनकी मोनोपोलाइज थी द प्रोडक्शन एंड ट्रेड ऑफ द सॉल्ट ब्रिटिश गवर्नमेंट एंड इंग्लिश मर्चेंट्स ओनली. तो जो सॉल्ट प्रोडक्शन कर रहे थे उनकी जो मोनोपोलीज थी वो कितनी बाउंड्री तक लिमिटेड थी, ओनली फॉर द ब्रिटिश गवर्नमेंट, राइट, और ब्रिटिश मर्चेंट्स ओनली.
salt was made a taxable commodity which Gandhiji and other nationalists felt was very unjust. और salt को भी tax लगाने लगे थे क्योंकि आपको पता है salt हमारा basic food right है, right? हम salt के बिना हमारा कुछ खाना बनता नहीं है, tasty नहीं बनता, right? तो गांधी जी को क्या लगा कि जो हमारा बेसिक फूड राइट है वो ये लोग उसमें टैक्स कैसे लगा सकते हैं, राइट? तो ये गांधी जी हैं और अदर हमारे जो नेशनलिस्ट है उनको क्या लगा, अनजस्ट लगा. एंड देन गांधी जी अनाउंस्ड इन द ईयर 1930 दैट ही वुड कैरी आउट मार्च अप टू डांडी नियर सूरत टू ब्रेक द सॉल्ट लो. और गांधी जी ने क्या बताया कि वो डांडी से लेके, मतलब ये जो डांडी है राइट, वो एक सूरत के नज़दीक का एक एरिया है राइट, वहाँ से ये जो मार्च मतलब जो मूवमेंट है वो स्टार्ट करेंगे अगेंस्ट द सॉल्ट लो. गांधी जी स्टार्टेड द डांडी मार्च फ्रॉम साबरमती आश्रम. गांधी जी ने जो डांडी मार्च थी वो कहाँ से स्टार्ट की, स्टार्टेड फ्रॉम द साबरमती आश्रम एंड अहमदाबाद विद इन हिज 78 कंपेनियंस ऑन 12th March 1930. स्टूडेंट्स we have to remember the date, that is the 12th March 1930 from where Sabarmati Ashram Ahmedabad with the 78 companions, right? Meetings were held in every village that was on the route. मतलब जो साबरमती आश्रम है वहाँ से ये पूरी मार्च स्टार्ट की थी, तो उसके बीच में जितने भी छोटे छोटे विलेज आ रहे थे, जितने भी रूट्स में विलेज आ रहे थे उनके साथ मीटिंग कर रहे थे कि चलो आप भी हमारे साथ ज्वाइन हो जाओ, आप भी हमारे साथ ज्वाइन करो, ये जो मार्च है हमारे लिए है, तो ऐसे अवेयरनेस लाने के लिए, राइट? मतलब उनको बोलते हैं ना कि मार्च थी, तो मार्च में क्या होता है कि सबसे ज़्यादा पब्लिक उसमें चाहिए, राइट? तो वो रूट में जितने भी विलेज आ रहे थे उनको साथ में ज्वाइन कर रहे थे. नेक्स्ट, गांधी जी एक्सप्लेन टू द पीपल द कैरेक्टर्स ऑफ द सिविल डिसऑबिडियंस मूवमेंट. जो हमारे सिविल डिसऑबिडियंस मूवमेंट है, राइट, उनकी कैरेक्टरिस्टिक्स बता रहे थे, जैसे कि क्या आपकी नीड टू ब्रेक द सोल्ट लो एंड द सिग्निफिकेंस ऑफ द सत्याग्रह इन अटेनिंग द स्वराज. मतलब ये लॉ हम अगर ब्रेक करेंगे तो ही हमें स्वराज मिलेगा, अगर हम लॉ को ब्रेक नहीं करेंगे, राइट, तो हमारा जो बेसिक राइट्स है, फंडामेंटल राइट्स है, वो हमें नहीं मिल सकता, और वो नहीं मिल सकता तो हमारे पास स्वराज भी मतलब फ्रीडम भी नहीं आ सकती. गांधी जी रीच डांडी ऑन 5th April. मतलब स्टार्ट किया था 12th March को और डांडी कब पूछे, 5th April को 1930, एंड 6th April ही ब्रोक द सॉल्ट लो. और एट द 6th April गांधी जी ब्रोक द लो, राइट? एंड गांधी जी वाइल पिकिंग अप द फिस्टफुल ऑफ द सॉल्ट इन हिज हैंड. मतलब आपको पता है ना कि ये अगर सैंड है तो ऐसा फिस्टफुल ही मैं उसको उठा रही हूँ ऐसा सॉल्ट को, राइट? देन क्या बोले कि पिकिंग अप द फिस्टफुल सॉल्ट इन हिज हैंड एंड सेड विद दिस आई एम शेकिंग द फाउंडेशन ऑफ द ब्रिटिश एम्पायर. शेकिंग मतलब ये अभी मैं लो तोड़ रहा हूँ, जो ब्रिटिश एम्पायर का लो है वो अभी मैं तोड़ रहा हूँ. फार्मर्स, ट्रीबूज एंड वीमेन्स एक्टिवली पार्टिसिपेट इन दिस मूवमेंट. उसमें ऐसा नहीं था सिर्फ गांधी जी और रिच पब्लिक ही थी, फार्मर्स थे, वीमेन्स थी, कहीं सारे ट्रीबल्स ग्रुप थे, कहीं सारे लोग इसमें ज्वाइन थे. द गवर्नमेंट रिस्टोर्ड द पॉलिसी ऑफ सेपरेशन. सेपरेशन मतलब जो ये सारी पॉलिसी थी, राइट, उसको तोड़ दिया, उसको वहां पर बंद कर दिया. नेक्स्ट वी हैव थाउजेंड ऑफ सत्याग्रहीज वर अरेस्टेड. और इस सत्याग्रह में जितने भी लोग ने पार्टिसिपेट किया उसको क्या कर दिया गया, अरेस्ट कर दिया गया. सो स्टूडेंट्स, इन अवर टूडेज लेक्चर वी हैव कम्प्लीटेड द डांडी मार्च राइट नाउ, राइट? सो इन दैट वॉट वी हैव सीन दैट डांडी मार्च स्टार्ट फ्रॉम द साबरमती आश्रम ऑन द डेट 12th March 1930, राइट, विद हाउ मैनी सत्याग्रही 78, मीन्स हाउ मैनी कंपेनियंस वॉज वर विद दैट गांधी जी 78, राइट? एंड नेक्स्ट क्वेश्चन इज दैट गांधी जी रीच द डांडी ऑन विच डेट, 5th April 1930, एंड 6th April ही ब्रोक द सॉल्ट लो, राइट? तो दिस आर द मेन पॉइंट्स दैट यू हैव टू लर्न फ्रॉम दिस चैप्टर, राइट? सो नेक्स्ट टॉपिक वी हैव द राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस. नाउ व्हाट इज अ राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस? स्टूडेंट्स, यू ऑल क्लियर विद दैट व्हाट इज अ राउंड टेबल. राउंड टेबल मींस द शेप ऑफ द टेबल इज राउंड, राइट? एंड वॉट हैपन कि जितनी भी वहाँ पे कंपेनियंस और जितने भी वहाँ पे रिफॉर्मर्स है, कोई भी है, वो जो ग्रुप ऑफ पीपल है वो उस टेबल के
में सराउंडिंग्स मतलब उसकी जो एजेस है उसके सर्कल में उसको बैठेंगे और कॉन्फ्रेंस करेंगे, उसे क्या बोलता है, राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस, राइट। वी ऑल नो व्हाट इज अ राउंड टेबल, बट वी डोंट नो हाउ कॉन्फ्रेंस अरेंज होती है, राइट। मतलब जो कॉन्फ्रेंस है वो कैसे वहां पे उस टाइम पे अरेंज हुई थी। ओके सो देखते हैं कि ब्रिटिश गवर्नमेंट कन्विंस्ड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस इन ऑर्डर टू डिस्कस द कॉन्स्टिट्यूशनल चेंजेस रिक्वायर्ड फॉर इंडिया। मतलब ब्रिटिश गवर्नमेंट ने राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस बिठाई थी किसके लिए, फॉर डिस्कशन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशनल चेंज। द फर्स्ट कॉन्फ्रेंस वॉज अन सक्सेसफुल एज द इंडियन नेशनल कांग्रेस डिसाइडेड टू बॉयकॉट इट। मतलब फर्स्ट जो कॉन्फ्रेंस थी वो अनसक्सेस रही, क्यों, बिकॉज जो हमारी आईएनसी थी, राइट, आईएनसी डिसाइडेड टू बॉयकॉट इट। हमें क्या करना था, हमें ब्रिटिश गवर्नमेंट के अंडर में नहीं रहना था, इसके लिए वी बॉयकॉट द ऑल रूल्स एंड रेगुलेशन दैट आर फ्रॉम बाय द ब्रिटिश गवर्नमेंट। द सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस वॉज हेल्ड इन 1931 इन लंडन। हमारी जो सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस थी वो कब थी, on the 1931 in the London. Gandhiji attended it as only the representative of the Indian National Congress, or Gandhiji ne wo attend ki thi as a representative of the INC. In this conference, the demand for separate electorate for the Dalits and for the different communities was made. Aur isme ek demand thi, which demands? Separate electorate for the Dalits and the different communities. जो दलित है मतलब जो नीची कास्ट है, ओबीसी है, कोई भी कास्ट है, राइट, वो कास्ट है, उनके लिए क्या करने को बोले थे कि अलग कम्युनिटीज है उनके लिए अलग से सेपरेट से इलेक्टोरेट बनाओ। नेक्स्ट, गांधी जी वॉज डिसअपॉइंटेड विद हिज सिंस इट वुड सेगमेंट इंडिया। मतलब और इनको गांधी जी उनसे क्या थे, डिसअपॉइंट हो गए, क्योंकि गांधी जी को पहले से ही नहीं पसंद था। गांधी जी ने क्या बोला था, ऑल कम्युनिटीज एंड ऑल रिलीजन एंड ऑल कास्ट आर इक्वल टू ईच अदर, राइट। और यहाँ पे तो क्या कर रहे थे, डिस्क्रिमिनेशन हो रहा था कि ये कास्ट ये है और ये कास्ट को अलग बनाओ, उनका इलेक्टोरेट अलग, इनका इलेक्टोरेट अलग, राइट। तो ये क्या था, वायलेंस क्रिएट कर रहा था। नेक्स्ट क्या था, लीडर्स ऑफ वेरियस कम्युनिटीज डिड नॉट एग्री एंड हैंस द कॉन्फ्रेंस फेल्ड। और जो दूसरे मतलब जितने भी वहां पे रिप्रेजेंटेटिव थे, लीडर्स थे, उन्होंने इसको क्या कर दिया, रिजेक्ट कर लिया, मीन्स दे आर नॉट एग्री विद दैट, हैंस जो वो कॉन्फ्रेंस थी वो भी क्या हो गई, फेल्ड, राइट। चलो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट वी हैव द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935, राइट। इन अवर 1935 गवर्नमेंट ऑफ इंडिया व्हाट हैपन्ड, लेट्स सी स्टूडेंट्स। द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट वॉज द सेकेंड फेज इन द कॉन्स्टिट्यूशनल चेंज। मतलब जो हमने राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस बिठाई थी, राइट, उसमें जो हमारा सेकेंड चेंज था, दैट इज द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट, राइट। एंड इंडिया बट इट टर्न आउट टू बी एन इनएडिक्वेट एंड डिसअपॉइंटिंग फॉर द नेशनलिस्ट। और बट जो ये सारे चेंज आ रहे थे वो कैसे, जो हमारे नेशनलिस्ट थे उनके लिए इनएडिक्वेट एंड डिसअपॉइंटिंग था। ओके, क्यों डिसअपॉइंटिंग थे, क्योंकि उन्होंने जो भी चेंज मतलब उन्होंने जो भी डिमांड्स रखी थी वो डिमांड्स फुलफिल हो रही नहीं थी। मतलब उन्होंने जो क्वालिटी वहाँ आपसे एक्सेप्ट की थी वो उनको मिल रही नहीं थी। अकॉर्डिंग टू डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद एंड द डिग्री ऑफ ऑटोनॉमी इंट्रोड्यूस टू द प्रोविंशियल लेवल वॉज क्वाइट लिमिटेड। मतलब जो राजेंद्र प्रसाद थे, राइट, और उनकी जो डिग्री ऑफ ऑटोनॉमी इंट्रोड्यूस मतलब जो उनकी डिग्री ऑफ ऑटोनॉमी मतलब उनके पास मतलब वो जो लेवल पे थे उनको लग रहा था कि ये जो लेवल है प्रोविंशियल लेवल है, मतलब हमारा जो गवर्नमेंट चल रहा है वो अभी क्या है, क्वाइट लिमिटेड है। द प्रोविंशियल गवर्नर्स रिटेन इंपॉर्टेंट रिजर्व्ड पावर्स एंड द ब्रिटिश अथॉरिटीज ऑल्सो रिटेन अ राइट टू सस्पेंड रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट। जो प्रोविंशियल गवर्नर्स है, राइट, वो रिटेन क्या कर रहे थे, इंपॉर्टेंट रिजर्व्ड पावर्स, उनके पास एक पावर थी, रिजर्व्ड पावर थी, वो क्या कर सकते थे। एंड जो ब्रिटिश अथॉरिटीज थी ऑल्सो रिटेन अ राइट टू सस्पेंड रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट। तो सबके पास क्या है कि एक रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट सब अटेंड
कर सकते हैं, ये पावर सबके पास होती है. द इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स ऑफ इंडिया वर गिवन अ वेरी लिमिटेड अथॉरिटीज, और जो इंडिया के रिप्रेजेंटेटिव होते हैं उनको लिमिटेड अथॉरिटीज प्रोवाइड की जाती है. एंड दिस वॉज अगेंस्ट देयर एक्सपेक्टेशंस, और जो भी एक्सपेक्ट, मैंने जस्ट आपको भी बताया कि जो भी एक्सपेक्टेशंस रख रहे थे राइट, हमारे जो रिप्रेजेंटेटिव्स और हमारे जो नेशनलिस्ट हैं राइट, they were expecting a lot from the British government, but they didn't get any much result from them. That's why जो उनकी expectation थी वो fulfill नहीं हो रही थी. And as per the act, तो ये act क्या work कर रहा था, as per the act election were held, election क्या हुए, held हुआ, मतलब वहाँ पर election हुआ. And Gandhi ji suggested that the Indian National Congress would form the federal legislature only if it is guaranteed that governors will not exercise the exclusive powers granted to them and act as per the advice of the elected provincial ministries. मतलब ये जो act था उसमें इलेक्शन हेल्ड किया, और उस इलेक्शन में गांधी जी ने ये सजेस्ट किया दैट आईएनसी वुड फॉर्म द फेडरल लेजिस्लेचर, मतलब एक फेडरल नेशन बनाने वाले. फेडरल मतलब सबके पास इक्वल राइट्स, इक्वल जो फंडामेंटल राइट्स है, इक्वल लॉज है, वो अप्लाई होंगे राइट. मतलब जो जिसको मतलब एक्सक्लूसिव पावर मिल रहा था और उसको वो इंजॉय कर रहे थे, वो भी नहीं मिल सकता है. सबको जो भी उनके मिनिस्टर्स है, जो भी अपर लेवल है, मतलब जो भी इलेक्टेड पर्सन है, वो उनको गाइड करेगा, उसी हिसाब से उनको वर्क करना है. मीन्स अंडर द पावर ऑफ द मिनिस्टर दे ऑल इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव हैव टू वर्क राइट. नेक्स्ट क्या है कि वाइसरॉय एंड द नेशनल सेक्रेटरी एग्रीड विद द सर्टेन क्लासिफिकेशन एंड द कांग्रेस एंड मुस्लिम लीग फॉर्म द फेडरल लेजिस्लेचर. और इसके बाद मतलब इस एडवाइस के बाद जितने भी जो मुस्लिम लीग्स हैं, जो भी वाइसरॉय है, नेशनल सेक्रेटरीज है, वो एग्री हो गए, और उसके बाद जो हमारा फेडरल लेजिस्लेचर है वो फॉर्म हुआ. द एक्सपेरिमेंट ऑफ द प्रोविजनल स्वराज कंटिन्यू फॉर 2 years, और इनका एक्सपीरियंस मतलब ये जो पूरा मूवमेंट था वो कंटिन्यूसली कितने ईयर तक चला, 2 years तक. When the World War II broke out in the year 1939, we all know World War II broke out in year 1939, the British government declared India a part of it without consulting the federal legislature. और उस time पर British ने क्या बोल दिया कि नहीं, India को हम federal legislature नहीं कह सकते. As a sign of protest, the committees resigned. और इसके कारण जो भी कमिटीज थे, उन्होंने उस कमिटीज के अंदर जितने भी मेंबर्स थे, उन्होंने वहां से क्या कर लिया, रिजाइन एज द पार्ट ऑफ द प्रोटेस्ट. मतलब इसके सामने प्रोटेस्ट करने के लिए उन्होंने वहां से रिजाइन कर लिया. ओके, नेक्स्ट स्टूडेंट्स, वी हैव द डिमांड्स फॉर द पाकिस्तान 1940. लेट्स सी स्टूडेंट्स, व्हाट वर द डिमांड्स फॉर द पाकिस्तान इन 1940. मोहम्मद इकबाल एंड चौधरी रहमत अली वर द मुस्लिम लीडर्स वो प्रोपोगेट दैट द हिंदूज एंड मुस्लिम शुड फ्रॉम टू सेपरेट नेशंस एज दे रिप्रेजेंटेड टू डिफरेंट कल्चर. जो मोहम्मद इकबाल राइट, एंड मोहम्मद इकबाल एंड चौधरी रहमत अली, स्टूडेंट्स यू हैव टू रिमेंबर द बोथ नेम ऑफ दिस थिंग्स राइट, विच आर दैट मोहम्मद इकबाल एंड चौधरी रहमत अली. वो क्या सोच रहे थे, वो मुस्लिम लीडर्स थे, वो क्या सोच रहे थे कि जो हिंदू एंड मुस्लिम्स हैं, हिंदू एंड मुस्लिम दोनों कम्युनिटीज अलग है राइट, एज दे आर डिफरेंट कम्युनिटीज, एज दे हैव अ डिफरेंट कल्चर्स राइट, दोनों के कल्चर्स, दोनों कम्युनिटीज अलग है, तो क्यों वो एक ही साथ रह रहे, उनका जो पूरा मतलब पाकिस्तान है, जो हमारा इंडिया राइट, वो अलग क्यों ना हो, मतलब उनका एरिया अलग क्यों ना हो, उनकी जो कम्युनिटीज अलग है तो उनके एरियाज भी अलग होने चाहिए. सो उन्होंने क्या बोला कि द रेजोल्यूशन ऑफ डिमांड फॉर पाकिस्तान वॉज पास्ड इन मुस्लिम लीग, और मुस्लिम लीग में ये तो पास हो गया, मुस्लिम लीग में तो पास हो गया. But the session held at the Lahore in March 1940, it was suggested to form the independent nation having the majority of the Muslim population. और उसमें क्या बताया कि independent होना चाहिए nation, एक independent nation होना चाहिए जिसमें Muslim community की population ज़्यादा हो. After this, the creation of Pakistan became the main objective of the Muslim League. और उसके बाद ये एक suggestion के बाद Muslim League का जो main object था, मतलब main उनका aim था, वो क्या बन गया था कि हमें क्या चाहिए, separate nation from the India.
एंड मौलाना आजाद वॉज बॉर्न इन द मैका. राइट, जो मौलाना आजाद है वो कहाँ बॉर्न हुए थे? मक्का में. ही न्यू मैनी लैंग्वेजेस एंड वॉज अ स्कॉलर ऑफ इस्लाम. उनको बहुत सारी लैंग्वेजेस आती थी और वो इस्लाम धर्म के क्या थे? स्कॉलर स्टूडेंट्स थे. ही एडवोकेट द यूनिटी ऑफ ऑल रिलीजन. और उनके हिसाब से सारा जो रिलीजन है, जितना भी रिलीजन है, वो क्या है? एक यूनाइट है. ही वॉज ऑलवेज वेरी एक्टिव इन द गांधीयन मूवमेंट्स. और गांधीयन मूवमेंट्स होती थी एज अ मुस्लिम, बट वो किसके साथ थे? जो हमारे गांधी जी थे, जो हिंदू थे, उनके साथ वो वर्क कर रहे थे. राइट स्टूडेंट्स, सो जो डिमांड फॉर पाकिस्तान, मतलब ये सिर्फ हमने पूरा नहीं देखा है कि पाकिस्तान कैसा फॉर्म हुआ, कैसा हुआ, सिर्फ बता रहे कि पाकिस्तान की जो डिमांड थी वो इसमें कैसे, मतलब उन्होंने जो मुस्लिम लीग था, राइट, मुस्लिम कम्युनिटीज थी, उन्होंने कैसे डिमांड रखी यहाँ पे, हाउ दे अप्लाइड द डिमांड टू द मुस्लिम लीग, इसमें इतना ही देखना था. नेक्स्ट वी हैव द इंडिविजुअल सत्याग्रह. नाउ व्हाट इज द इंडिविजुअल सत्याग्रह स्टूडेंट्स? सो इन दैट इट इज ऑल्सो इन द 1940 ड्यूरिंग द वर्ल्ड वॉर टू गांधी जी स्टार्टेड इंडिविजुअल सत्याग्रह इंस्टेड ऑफ द मास सत्याग्रह. गांधी जी ने मास सत्याग्रह, मतलब एक ग्रुप के साथ सत्याग्रह करने के अलावा उन्होंने क्या सोचा? इंडिविजुअली हम क्या करें? सत्याग्रह स्टार्ट करें. फॉर टू रीजन स्टूडेंट्स, वी हैव टू रिमेंबर दिस टू, बोथ द रीजन. वन, देर वॉज चांस ऑफ इट टर्निंग इन टू द वायलेंट मूवमेंट. मतलब यहाँ पे चांस था, अगर मास में करेंगे तो हिंदू मुस्लिम कई सारी कम्युनिटीज होगी, और वहाँ पे एक चांस था कि कोई भी कम्युनिटीज है अगर भी अंदर झगड़ने लगी तो क्या होगा? वायलेंट क्रिएट हो जाएगा. एंड दूसरा क्या था? गांधी जी वॉज नॉट विलिंग टू पुट द ब्रिटिश गवर्नमेंट इन टू अ वेरी एम्बेरसिंग सिचुएशन ड्यूरिंग द वॉर. और गांधी जी को ब्रिटिश गवर्नमेंट को एम्बेरसिंग फील नहीं करवाना था. फर्स्ट रीजन की वायोलेशन क्रिएट ना हो, एंड सेकेंड उनको ब्रिटिश गवर्नमेंट को एम्बेरस फील नहीं कराना था. नेक्स्ट वी हैव द गांधी जी सिलेक्टेड द विनोबा भावे एज द फर्स्ट इंडिविजुअल सत्याग्रही. और इसमें फर्स्ट इंडिविजुअल सत्याग्रह में किसको फर्स्ट गांधी जी ने सिलेक्ट किया था? विनोबा भावे को. विनोबा भावे स्टार्टेड ही सत्याग्रह बाय डिलीवरिंग एंटी वॉर स्पीचेस. और उन्होंने अपनी इंडिविजुअल सत्याग्रह किसके साथ स्टार्ट की? विद द एंटी वॉर स्पीचेस. ऑन द फिफ्थ डे ही वॉज अरेस्टेड बाय गवर्नमेंट एंड वॉज पुट इन द प्रिजन फॉर 3 months. और उनको क्या कर लिया आफ्टर दैट स्पीच? उन्होंने क्या कर लिया कि उनको उनके स्पीच के बाद, आफ्टर हिज स्पीच, ही अरेस्टेड बाय द ब्रिटिश गवर्नमेंट इन द प्रिजन फॉर द 3 months. विनोबा भावे बेसिक इंक्लिनेशंस वॉज टूवर्ड्स अ कंस्ट्रक्टिव प्रोग्राम राइट फ्रॉम द बिगनिंग. मतलब पहले से गांधी जो गांधी जी ने विनोबा भावे को जब से सिलेक्ट किया था, राइट, तब से उनका जो फर्स्ट इंक्लिनेशन था वो किसके और था? कंस्ट्रक्टिव प्रोग्राम के साथ. कंस्ट्रक्टिव मतलब सत्याग्रह, मतलब हमारा जो फ्रीडम था, राइट टू फ्रीडम था, उनके पर काम करने का उनका पहले से ही गोल था. हैंस गांधी जी हैड अ डीप फेथ इन हिम एज अ सत्याग्रही विद हाई वैल्यू. और गांधी जी को इसके ही कारण, मतलब उनके जो कंस्ट्रक्टिव माइंड है, मतलब उनके जो प्रोग्राम्स थे, राइट, उनके ही कारण वो गांधी जी को जो विनोबा भावे थे उसमें क्या था? डीप फेथ था एज अ सत्याग्रही विद हाई वैल्यूज. मतलब उनके जो वैल्यूज थी, मतलब उनका जो थिंकिंग ऑफ पावर ऑफ थिंकिंग था वो कैसा था? एकदम हाई वैल्यू में था, मींस एट अ हाई लेवल. ओके स्टूडेंट्स, so we have completed this till the individual satyagraha. Now whatever we left with, quit India movement, the cabinet mission and the Attlee's announcement of the independence of India, matlab February 1947 mein jo hua tha wo. Okay students, so yahan tak jo hamara letter half portion hai, right, we will complete in our next lecture. Till that students, I hope you are clear with that things. If you have any doubts, difficulties in this lecture, you will message me or we will solve in our live lecture. And students, your homework, right? Here we are also talking about your homework. You have to write exercise and the self question answer from the already completed chapter, that is the 7-8, right? Chapter number 7 and 8, you have to write the exercise and self question answer from that chapter, and you have to submit, means online submission, right? You have to submit that your fair book work or your papers on our VDVS application on date 3rd February 2022, means 3rd February
क्या होगा, थर्सडे होगा, राइट. तो यू हैव टू सबमिट योर पेपर्स और योर होमवर्क ऑन थर्सडे 3rd February. ओके स्टूडेंट्स, थैंक यू फॉर योर सपोर्ट एंड प्लीज स्टूडेंट्स पे 100% योर अटेंशन टू दिस ऑनलाइन लेक्चर. थैंक यू स्टूडेंट्स.